हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। यदि आपके फ़ोन में भी यही प्रॉब्लम है कि आपके फ़ोन में कॉल आती है तो आपका फ़ोन बजता ही नहीं है, और यदि बजता है तो बहुत स्लो बजता है, या कभी कभी तो किसी के फ़ोन में बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आती, तो इसी प्रॉब्लम को मैं इस वीडियो में सॉल्व करूँगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग्स को ढूंढ लेना है और उसको ओपन कर लेना है। इस प्रकार से ओपन करने के बाद आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आएगा। आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। नीचे की तरफ स्क्रॉल करने के बाद आपको अपने मोबाइल फ़ोन में साउंड्स एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। इस पर सिंपली क्लिक करना है। इस पर सिंपली क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब आपके सामने आपको नीचे की तरफ आना है। आपको यहाँ पर वॉल्यूम का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। इस पर सिंपली क्लिक करना है। इस पर सिंपली क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर रिंगटोन, ये है रिंगटोन। जैसे कि हमारे फ़ोन में कॉल आएगी तो मैं यहाँ से इसको ऐड कर सकता हूँ कि कितनी वॉल्यूम हमें अपने फ़ोन की रखनी है, इस प्रकार से। और आप देख सकते हैं ये हो गई मीडिया की, जो कॉल या अलार्म या सॉन्ग बजता है तो ये आवाज़ यहाँ उसकी हो गई। और आपको यहाँ पर ये नोटिफिकेशन की है, जैसे यहाँ से आप नोटिफिकेशन की भी यहाँ से आप नोटिफिकेशन की वॉल्यूम को भी कंट्रोल कर सकते हैं। और ये हो गई हमारे सिस्टम की, जैसे कि हम कोई चीज़ टच करते हैं तो उसकी आवाज़ यहाँ से कंट्रोल होती है। इस प्रकार से आप अपने हिसाब से वॉल्यूम को यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं।